हेलो फ्रेंड्स, आज बनाने जा रहे हैं लेमन टी। लेमन टी के लिए सबसे पहले हमें चाहिए है आधा चम्मच चाय पत्ती, 2 चम्मच चीनी और आधा कटा हुआ नींबू। तो चलिए हम बनाते हैं लेमन टी। तो सबसे पहले हम 2 कप पानी ऐड करेंगे। फिर हम इसमें 2 चम्मच चीनी डालेंगे और देखिए जैसे ये पानी थोड़ा सा उबलने लग जाए हम इसमें आधा चम्मच चाय पत्ती डाल देंगे। अब हम थोड़ी देर में से गैस को ऑफ कर देंगे। जैसे ही एक उबाल आने से आ जाए हम इसे बंद कर देंगे। तो हम सर्व करने जा रहे हैं। अब हम इसमें 2 से 3 बूंदे नींबू डालेंगे और फिर इसे चम्मच से मिला लेंगे और ये हमारी लेमन टी बनके रेडी हो गई है। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग अस और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।